यदि किसी व्यक्ति को रात में ज़ोर से खर्राटे लेने की आदत है तो उसके लिए कुछ घरेलू उपचार बता रही हूँ। पहला, 1 गिलास शुद्ध पानी लेना है। इसके अंदर 4 लौंग और 1 तेज पत्ता डालकर अब इस मिश्रण को अच्छे से उबालना है। आधा बच जाए, इसको छान लेना है। इसको रात को सोने से 1 घंटे पहले चाय की तरह सिप सिप करके पीना है। मात्र 15 दिन में इसका परिणाम देखने मिलता है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट्स करना ना भूलें और इसका रिजल्ट आपको मिले तो भी कमेंट्स करना ना भूलें। मिलते हैं ऐसी कुछ नई जानकारियों के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।